सत श्री अकाल दोस्तों, आर बी लाइव मीडिया देख रहे सारे दर्शकों का स्वागत है। तो मैं हाँ थोड़ा अपना रुपेश बंसल। अज असी मौजूद हाँ फाजिलका के फिरोजपुर रोड से पिंडी के ढाबे से, जिथे आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार नरेंद्र पाल सिंह सवना वालों इतने अपना रात को काफिला खत्म करके इतने विश्राम किया जा रहा है। तो खाना इतने जो है रात का भोजन किया जा रहा है। तस्वीर तो तुम्हें दिखाने फाजिलका के फिरोजपुर रोड से, जिथे नरेंद्र पाल सिंह सवना पहुँचे हुए हैं। तुम आम तौर पर देखा होगा जो लीडर होंगे पार्टियां के, वह वड़े वड़े होटलों के खाना खाने लिए जाते हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी के नेता बिल्कुल आम आदमी की तरह ही इतने बैठ के खाना खा रहे हैं। मैं कैमरामैन को कहूंगा कि तस्वीर दिखाए कि किस तरह के नाल जिहड़े नरेंद्र पाल सिंह सवना इतने पहुंचे हुए, तो उन्होंने वालों अपनी टीम के नाल इतने रात का भोजन किया जा रहा है। तो एक सिंपल ढाबे से एक आम आदमी बन के इन्होंने वालों इतने रात का भोजन जो किया जा रहा है। इन्हां दे नाल मौजूद ने इतने आम आदमी पार्टी के जिहड़े ट्रेड विंग के नेता अरुण वधवा, तो नाल इन्हां दी पूरी टीम जिहड़ी रात नूं आपदे प्रचार नूं खत्म करन तों बाद इस ढाबे ते जो है खाना खाने लई पहुंची है। तो गलबात करांगे नरेंद्र पाल सिंह सवना दे नाल, ते जानांगे कि अज दा प्रचार किस तरह दा रहा और एक आम आदमी दी तरह ढाबे दे उपर बैठ के वो खाना खा रहे हैं तो किस तरह दा महसूस कर रहे हैं। आओ जी तुसीं वी पहलां जी, असीं तां खाना खाने पहलां आपदे पूरे दिनचर्या बारे दसो किस तरह दा प्रचार। दिनचर्या दा वेखो जी, लोकां दा बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है। तुसी क्या एक आम आदमी दे रहा सी, है ही आम आदमी, आम परिवारां चों सधारण परिवारां दे विचों असी सारे आ। जदों असी हुण भुख लगी सी सारिआं नूं, मैं कहा चलो आपां कितें चलदे आ, ते सारिआं ने कहा आपां ओह पिंडी दा ढाबा जो फाजिलका दे विच साडे बहुत मशहूर है, ते सारिआं ने उत्थे इच्छा जाहिर कीती। मैं कहा चलो उत्थे चलदे आ, ते इत्थे आ के इहनां दा खाणा खाधा, बहुत मज़ा आया खाणा खा के। ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਸਪੋਂਸ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ। ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਨੇ, ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਲੋਕ ਪਿਛਲੇ 70-75 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਪਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਬਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਅੱਕ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਵਾਰਿਆ। ਸਾਡੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਜੋ ਇੱਥੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੀ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਹੈ, ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੀ, ਨਾਮ ਹੈ ਸਿਰਫ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦਾ, ਨਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਚੰਗੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਫਰੀਦਕੋਟ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਜਾਂ PGI ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਗੈਰਾ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਫਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਚੰਗਾ ਕਾਲਜ ਹੈ ਨਾ ਹੀ ਸਕੂਲ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੇ ਜੋ ਇੱਥੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੋਈ ਸਮੱਸਿਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਤੋਂ ਲੋਕ ਸਾਰੇ ਦੁਖੀ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਉਮੀਦ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਸ਼੍ਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਗੇ ਹਸਪਤਾਲ ਬਣਾਏ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਤੋਂ ਚੰਗੇ ਹਸਪਤਾਲ ਉੱਥੇ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ ਨੇ, ਹਰ ਮੁਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲੀਨਿਕ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਜੋ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਚੰਗੇ ਉੱਥੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਨੇ। ਲੋਕ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲਾਂ ਤੋਂ ਹਟਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਉੱਥੇ ਮੁਫਤ ਇਲਾਜ ਹੈ, ਮੁਫਤ ਸਾਰੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਹੁਣ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੇ, ਅਤੇ ਜੋ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਸਿਹਤ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਮੀਦਾਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡਾ। ਅੱਜ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਤਾ? ਅੱਜ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗਏ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ, ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਘੜੂਮੀ ਪਿੰਡ ਸੀ, ਸਲੇਮ ਸ਼ਾਹ, ਮੌਜਮ, ਨਵਾਂ ਮੌਜਮ, ਨਵਾਂ ਸਲੇਮ ਸ਼ਾਹ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਤਕਰੀਬਨ 10-11 ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਏ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬੁਲਾ ਬੁਲਾ ਕੇ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਾਰ ਸਾਰੇ ਦੂਜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਤਿਆਗ ਕੇ ਸਿਰਫ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹੀ ਸਾਥ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਉਮੀਦਾਂ ਨੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਤੁਸੀਂ ਵਿਕਾਸ ਕਰਵਾ ਪਾਓਗੇ? ਕਾਫੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਦੀ ਮੇਨ ਜੜ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸਮਝਦਾ ਕਰਪਸ਼ਨ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਦਫ਼ਤਰ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰੀ ਦਫ਼ਤਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸੇਵਾ ਪਾਣੀ, ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ
लोगों की जेब दे विच्चों पैसा कढ़ाया जाता है सेवा पानी चाह पानी के नाम से लोगों की जेबा दे विच्चों उन्हां दी खून पसीने की कमाई नू ये जो अफसर ते लीडर लुटते हैं सब नालों पहला असी करप्शन ते नत्थ पावांगे सब नालों वड्डा रोग है जो करप्शन का जो इस समाज दे विच अपने वड्डियां समस्यावां पैदा कर रहा है जे करप्शन ना होगी तो लोग अपने लोगों की जेबा दे विच पैसा बचूगा जेडे अफसर ने यह पैसे तो बिना कोई काम नहीं करते तुहानू भी पता है सानू भी पता सारयां नू पता है वो जिहड़ियां चोर मोरियां राही पैसे लैंदे वो असी सब तो पहला बंद करवा के जिहड़ियां सहूलतां मिलनियां चाहीदियां लोगों नू दवावांगे जी। लोग एक नवा चेहरा चाहते ने लोग सवना चाहते है लोगों नू सवने ते बहुत उम्मीदां है तैनू लैके वेखो जी मैनू 15-16 साल हो गए फाजिलका दे विच लोगों की सेवा करदे नू अज तक मैं कोई अपने लालच लई कुछ भी नहीं किया आपदी जेब दे विचों किते किसे नू लोड़ हुंदी है कोई जरूरत हुंदी है कोई भी किसी नू समस्या आउंदी है तो आपदे जेब दे विचों खर्चा करके उन्हां दी असीं मदद करन लई पहुँचदे हां हर वारी किसी नू किते भी कोई जरूरत हुंदी है तो हर वार दिन रात असीं तैयार रहिंदे आ उही लोकां दा प्यार है जो अज लोग इन्ना साथ दे रहे ने। अकाली दल जो तुसीं सीगे उदों एक मीटिंग हुई सी टिकट की डिमांड भी की गई सी तुहाडे वल्लों अकाली दल दे विच जाके तो उदों कहा गया सी अकाली दल की लीडरशिप वल्लों सभना नवा आ के टिकटा मंगदा है तो हुण आम आदमी पार्टी वल्लों तुहानूं टिकट दी गई तो इस गल नूं लैके मैं तो अकाली दल विच टिकट की मंग ही नहीं की सी तुसीं मेरा एक भी बयान दिखा दिओ जिथे मैं कहा होवे मैं अकाली दल तो टिकट की मंग कर रहा मैं नहीं की सी लोग कर रहे सी उत्थे जदों सानू पता लग्या भी अकाली दल दे विच वर्करां दी कदर नहीं रही लोकां दे जो समस्यावां ने अकाली दल उन्हां तों दूर हो के अपनी एक मैं समझदा वपारिक पार्टी उन्हां ने बना ली हर काम दे विच हिस्सेदारियां सारा सिस्टम उन्हां ने जो आपदा वपार चलाउण लग गए पार्टी दे नाम ते उह सारियां समस्यावां तों सारे दुखी सीगे वर्कर लोग दुखी सी उन्हां सारयां ने फैसला किया नाल मैं भी सीगा सारे ने फैसला किया भी श्रोमणी अकाली दल जो पहला लोगों की सेवा करता सी हुण सेवादार पार्टी नहीं रही ये एक व्यापारिक पार्टी बन गई है तो आम आदमी पार्टी असी वेख्या दिल्ली दे विच जो श्री अरविंद केजरीवाल ने चंगे उन्होंने काम किए वह सारिया गलों नूं वेख के असी आम आदमी पार्टी दे नाल जुड़े सी ते आम आदमी पार्टी दे नाल जुड़न तों बाद असी बहुत काम किया असी आम आदमी पार्टी दे विच एक आम वर्कर की तरह काम किया लोगों आम आदमी पार्टी के नाल जोड़िया लोगों दस्या आम आदमी पार्टी की जो सरकार आती है तो पंजाब विच की बदलाव हो सकते हैं और लोग साढ़े नाल जुड़ते गए जुड़ते गए जुड़ते गए तो आवाज़ एहो जी पहुँची हाईकमांड तक सर्वे होया तो अज वेखो तुसी एक आम परिवार तो यह सन नरेंद्रपाल सिंह सवना जो अज फाजिलका के फिरोजपुर रोड से पिंडी के ढाबे से पहुंचे सन अपने कार्यकर्ताओं के मीटिंग खत्म करने तो बाद रात का भोजन लैन दे लई इत्थे पहुंचे सन एक आम आदमी की तरह इन्हां वल्लों इत्थे भोजन ग्रहण किया गया असी इसे तरह ही तुहानूं कवरेज दिखाते रहेंगे कैमरामैन उमेश कुमार के नाल रुपेश बांसल आर बी लाइव मीडिया फाजिलका।